हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे एक और नए व्लॉग में। आज हम आ चुके हैं अपनी बाइक की सर्विस करवाने, स्प्लेंडर की। देखिए, इसका पहिया खुल चुका है पिछला, और ये इसकी सर्विस चल रही है करंट में। और ये इसके पार्ट्स खुल चुके हैं, और ये कार्बोरेटर के खोलते हुए मिस्त्री साहब इसके पेच खोल रहे हैं कार्बोरेटर के। और ये देखिए, आगे खुल चुका कार्बोरेटर। अब इसकी सफाई होगी अंदर से भी। ये इसके अंदर के भी पार्ट्स ओपन कर लिए, पेच का चेंज करके। ये पेट्रोल से कर रहे हैं इसकी सफाई अभी। ऑलमोस्ट पेट्रोल भी लगभग 1 लीटर के आसपास कंज्यूम हो जाता है इसमें। पाइप लगा दिया, और ये ब्रश से अंदर से बिल्कुल मांझ कर रख दिया। चलिए, सफाई बाहर से भी बिल्कुल सफाई कर दी। ये देखिए, बिल्कुल इसके फ़िल्टर विल्टर भी निकाल दिए हैं। ये साफ़ हो चुके हैं, पार्ट्स रख दिए इसके एक माई। इसके ब्रेक शू भी ख़राब हो चुके हैं, ये निकाल दिया। चेंज करवाने पड़ेंगे इसके ब्रेक शू। चैन वैन में भी काफ़ी दिक्कत बता रहे थे मिस्त्री साहब, तो नया पूरा ही चैन सेट डलवाना पड़ेगा अंदर से सफाई करते हुए। देखिए अंदर कितनी गंदगी जमा हो जाती है इसमें। सब ये पेट्रोल से चल रही है इसकी सफाई। ब्रश से बिल्कुल बढ़िया तरीके से मांझ कर रख दिया। देखिए, बिल्कुल मिस्त्री बिल्कुल तसल्लीपूर्वक काम करते हैं। ये इसका चैन सेट, ये खोलते हुए चैन चेंज होगी। चैन के पेच खोलते हुए चैन सेट के ये निकाल दी इसकी। तो गरारी बिल्कुल कटी पड़ी है इसकी, ये बिल्कुल बेकार हो चुकी है। नई डलवानी पड़ेगी गरारी भी। ये देखिए अंदर कितनी गंदगी है, बिल्कुल साफ करवा दूंगा आज तरीके से। ये देखिए चैन का उसमें पेज निकालेंगे जिससे कि ये बाहर निकल सके, क्योंकि ये अंदर फंसी हुई होती है। उसका पेज निकालेंगे, उसके बाद ये चैन बाहर निकल जाएगी सारी। ये निकल चुकी है चैन। देखिए चैन भी बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, बिल्कुल बेकार। और ये टायर का नंबर आ चुका है। टायर में गुटके के डल रहे हैं पिछली में, ये बिल्कुल बेकार हो चुके थे, बिल्कुल ख़त्म। सर्विस इसकी काफ़ी लेट हो गई थी पीछे। अप्रोक्स 3-4 हज़ार किलोमीटर चल गई थी, ज़्यादा ही चल गई थी, तो काफ़ी लेट हो गई। फिर ख़त्म हो गए, नए चेंज हुए हैं ये भी। देखिए इनकी कंडीशन ये पड़े, बिल्कुल बेकार हो चुके हैं। ये नए ब्रेक शू हमारे बाइक में डलेंगे, नए। ये भी करंटली ये भी ओपन करें। ये है अपना चैन सेट नया। इसमें ये गरारी, वो भी ये गरारी निकाल ली है। और ये पिछले टायर में गिरेगा ये भी। ओपन कर लिया है। ये देखो बिल्कुल नया ओरिजिनल पेच कसते हुए। देखिए कस दिए इसके चारों बोल्ट। और इधर भी ये इसमें नंबर आया इंजन ऑयल चेंज करने का। पहला इंजन ऑयल निकाल दिया, अभी नया डलेगा। नौ 900 ml के आसपास इसमें इंजन ऑयल डलता है। ये डल चुका इसमें इंजन ऑयल। चलेंगे फिर इसकी टेस्ट ड्राइव भी लेकर आएंगे बाइक की। ये डल चुका इंजन ऑयल। पुराना वाला ले जाएंगे घर को, काम आ जाएगा इंजन में। या फिर कभी बाइक का ऑयल घटता तो उसमें काम आ जाएगा वो।
सर्विस बहुत बढ़िया करते हैं, तसल्लीपूर्वक। डिब्बा डिब्बा झाड़ दिया बिल्कुल, और ये पैक कर दिया। चैन सेट भी डल चुकी है, नहीं ये चला के देख रहे हैं इसको, सही है बिल्कुल। हल्की सी लूज लग रही है इनको। ग्रीसिंग भी हो चुकी है इस पर, और ये सभी पार्ट कसते हुए कार्बोरेटर वगैरह भी कस दिया है। और ये वैसे धुलवा के बढ़िया पॉलिशिंग करवा के फिर इसकी टेस्ट ड्राइव मार खाएंगे। ये चल दिए अपने टेस्ट ड्राइव पे। बढ़िया मौसम हो चुका है एकदम हाईवे पे, और मस्त चल रही है एकदम बाइक, रात चुकी एकदम। नेक्स्ट लेवल मज़ा आ रहा। अब ऊपर से मौसम इतना बढ़िया, और बाइक भी सेट हो चुकी है अपनी। ये देखिए मौसम, ये देखिए बिल्कुल बेहतरीन एकदम ज़बरदस्त। थैंक यू गाइस।